Good morning, students. I welcome you all for the history session. Today we are going to deal with the lesson number 1, third part. Already I have uploaded first and second part on my channel, YouTube channel, that is Education is Strength. If you want it, go to the YouTube channel, that is Education is Strength, subscribe it. So after that you will get all my notifications. I am going to prepare all the lessons videos, and I am going to upload it. Once you subscribe it, you will get all the videos. Okay, just take a review, short review, what we have learned in the last lecture. We have started the lesson number 1, first farmers, that is third part of it. And what we have learned about river valley civilization, why river valley civilization existed nearby the river areas, because of the availability of water. That thing we have learned. Next is Euphrates and Tigris valley civilization, Mesopotamia. These are the pictures which I have showed, Tigris, Euphrates, the location of Mesopotamia. In your textbook also, page number 2, you will get the map. In that map also you will get the location of Mesopotamia, then Nile River, after that civilizations, Harappan civilization, Indus civilization, in that map. For your convenience, I have put this map here, so no need to open the textbook. See students, you will get each and everything in my video. No need to open the textbook. Then ancient Mesopotamia, Indus and Mesopotamia relationship. See here, this is the Mesopotamian civilization which was existed in Iran, Iraq and Turkey, and this part is the subcontinent of India. As I told you, that subcontinent means what? India, Pakistan together. That time India and Pakistan was not separated. So these two relationship, or these two in civilizations relationship, we are going to learn in this lesson. Next, Indus Valley civilization, subcontinent of India. The Indus Valley civilization is the oldest civilization in subcontinent of India, and we have roots from Indus Valley civilization. Whatever lifestyle, whatever culture and tradition we can see right now, we can observe right now, the roots of that civilization is there in the Indus Valley civilization. Hum aisa keh sakte ki jo hamare desh mein abhi jo कल्चर है, जो ट्रेडिशन है, इसके जो मूल और जो हम ओरिजिन बोलते हैं, वो कहाँ से है? इंडस वैली सिविलाइजेशन से. देन द वैली ऑफ नाइल एंड इजिप्ट, दैट वी हैव लर्न्ड. यू विल गेट ऑल द इंफॉर्मेशन इन द सेकेंड पार्ट ऑफ दिस लेक्चर. सी द मेडिटेरियन सी, इट इज़ अबाउ द इजिप्ट. If you go to the map, page number 2, the map is mentioned there. So in that map you will get the location of Nile River. It is there in Africa, in African continent. Nile River is there, and it is the biggest river, and nearby the Nile River, or in the across the Nile River, we had the Nile River civilization. It is also known as Egyptian civilization. Okay, next is Yellow River. It is there in China, and that Yellow River, why it is called as Yellow River? Because it brought silt with her, and that is why it is known as yellow. See, you can see the color is also yellow, little bit, means we cannot say it is a proper yellow color, but because of the silt, whatever the that river brings with her, we can say the soil and other salty things, all that things
मीन्स दैट थिंग्स हैज़ अ कलर ऑफ येल्लो, उसका कलर जो है वो येल्लो है और इसी के वजह से इस नदी को नाम मिला है येल्लो रिवर। और ये जो है चाइना का जो सबसे हम कहते हैं उसका जो कल्चर है चाइनीज़ कल्चर, ये कहाँ से आया है? ये येल्लो रिवर के आजू बाजू में जो बस्ती थी, सिविलाइजेशन मीन्स व्हाट, बस्ती जहाँ पे लोग रहते थे। फर्स्ट ऑफ ऑल द पीपल दे स्टार्टेड लिविंग नियर बाय द सी एरिया, सी सॉरी नियर बाय द रिवर एरिया, फाइन। एंड रिवर वाटर इज़ यूजफुल फॉर ऑल द नीड्स, वी कैन नॉट यूज़ द सी वाटर एंड ओशन वाटर। सो वॉट एवर सिविलाइजेशन और जो कुछ बस्ती हमने देखी है वो सब कहाँ पे है, हमें रिवर एरिया के, वैली एरिया के आसपास ही मिलती है। तो चाइना का अगर आपको कल्चर का एक रिव्यू लेना है, अगर आपको चाइना के कल्चर के बारे में जानना है, तो पहले हमें ये येल्लो रिवर जो है उसके बारे में जानना चाहिए। चाइना में अभी सिर्फ येल्लो रिवर ही नहीं है, वहाँ पे हुआंग है रिवर है, जिसका हमने नाम लास्ट टाइम आई हैव टोल्ड यू दैट वो जो रिवर है उसको क्या बोला जाता है, सॉरो रिवर, और उसको रिवर्स ऑफ टीयर्स भी बोला जाता है। वो अश्रु की नदी है, मतलब क्या, वहाँ पे हमेशा फ्लड आते हैं, फ्लड सिचुएशन इज़ देयर, देन द रिवर आल्सो चेंजिंग द दैट स्ट्रीम अगेन एंड अगेन, और वी कैन से द रिवर इज़ चेंजिंग इट्स कोर्स ऑफ फ्लोइंग, मतलब क्या, वो जहाँ से बहती है कभी कभी वो खुद के बहने का जो रास्ता है, जो मार्ग है, वो बदलती है और दूसरी तरफ से मुड़ जाती है, दूसरी तरफ से वो बहने लगती है। तो इसकी वजह से इसको क्या नाम दिया गया है, टीयर्स, रिवर ऑफ टीयर्स और सॉरो रिवर, दैट वी हैव लर्नड। सी नाउ इट इज़ द करंट पिक्चर्स ऑफ येल्लो रिवर, सी द पिक्चर, ब्यूटिफुल पिक्चर्स ऑफ येल्लो रिवर, इट इज़ इंडस वैली सिविलाइजेशन, इंडस वैली सिविलाइजेशन पिक्चर्स। ये हमने सब पढ़ा है, सिमेंट्री एच। अभी देखो आगे का क्या है, हमें सिंधु सिविलाइजेशन, उसको हम इंडस सिविलाइजेशन भी बोलते हैं, सरस्वती इंडियन सब कॉन्टिनेंट भी बोलते हैं। अभी यहाँ पे आपको दो रिवर्स नज़र आएंगे, एक जो है वो सरस्वती रिवर है, एक जो है सिंधु रिवर है। सो उसका सिविलाइजेशन भी हमने देखा है, सिंधु और इंडस वैली सिविलाइजेशन एंड द सरस्वती सिविलाइजेशन। फर्स्ट ऑफ ऑल इट वॉज देयर इन पाकिस्तान, मीन्स इट वॉज अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ इंडियन सब कॉन्टिनेंट। सी दिस इज द इंडियन सब कॉन्टिनेंट एंड द इंडस वैली सिविलाइजेशन एंड सरस्वती वैली सिविलाइजेशन फ्लरिश्ड इन दैट इंडियन सब कॉन्टिनेंट, एंड इन दैट इंडियन सब कॉन्टिनेंट पाकिस्तान वॉज देयर, मतलब जो इंडिपेंडेंस से पहले जो था इंडिया, मैंने फिजिकल बाउंड्री के बारे में भी बोला है, वो आप लास्ट लेक्चर में देखो। तो पाकिस्तान और इंडिया पूरा एक ही था, बाद में उसको अलग अलग किया गया, उसके बाद जो हरप्पा, मोहनजोदड़ो, मेहरगढ़, लोथल और जो नदी का भी जो एक पार्टीशन हुआ वो इंडिया और पाकिस्तान में हुआ, वो भी हमने देखा है। इट इज़ ऑल अबाउट द लोकेशंस, यू कैन टेक द पिक ऑल्सो, and which was the rulers were ruling over there, that rulers names has also been mentioned here, fine. This is the actual India subcontinent, ye jo pura hai wo subcontinent tha, abhi ye area alag hua hai, ye area alag hua hai, fine. तो सिर्फ हमारे इंडिया में सिर्फ ये कुछ जो बाकी है वो यहाँ पे रह गए हैं। श्रीलंका भी अलग हुआ है, ये भी अलग हुआ है, तो ये सब कॉन्टिनेंट में था। ये इंडो गैंगेसिड से सिक सैक, नेक्स्ट इज सरस्वती रिवर, सिमेंट्री एच मीन्स सिमेंट्री के जैसे एक ये बना हुआ है, स्ट्रक्चर बना हुआ है, इसलिए उसको सीमेंट्री एच नाम दिया गया है, लास्ट टाइम यू हैव सीन। ओके, नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द कल्टीवेशन एंड दिस माइक्रोलिथ्स, आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन वन बाय वन ऑफ ऑल दिस थिंग्स। ओके, विल स्टार्ट विद द टुडेज सेशन।
what we have learned in Indus Saraswati civilization, the people, they means through the archaeological sites or through the archaeological excavations, we have got Mohenjo-daro civilization, Harappan civilization, and after getting it, the historians and the expert people, they have learnt a lot. They have focused or revealed many things through that. Means what? What was the civilization? Then उसके बारे में उन्होंने क्या पता चला, मतलब आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशन मतलब क्या है, जो उत्खनन के बाद जो हमें कुछ मिला है, सामान मिला है, मतलब वहाँ पे पॉट्स मिले हैं, उसको हम सबको आर्टिफैक्ट्स बोलते हैं. आर्टिफैक्ट्स मीन्स व्हाट? टूटे हुए पॉट मिले हैं, टूटे हुए जो गेम्स के जो साधन थे उस टाइम, लोग मनोरंजन के लिए जो साधन यूज़ करते थे वो मिले हैं, एक नगर रचना मिली है. तो ये सब उत्खनन के बाद हमें मिला, उसके ऊपर काम करके, उसके ऊपर अलग अलग केमिकल प्रोसेस करके हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन आती है उसको हम ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन कहते हैं. तो ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन क्या है कि हमें क्या मिला, सेटल विलेज मिला. सेटल मतलब नगर रचना जो है वो बहुत अच्छी तरह से है. जैसे हम बोलते हैं इन 90 डिग्री दे हैड देयर विलेजेस, द स्ट्रक्चर वॉज टोटली इन 90 डिग्री, इट वॉज प्रॉपर. सो दैट स्ट्रक्चर वी हैव गॉट. देन वी हैव गॉट द मेन क्रॉप, बार्ली वॉज द मेन क्रॉप. एंड द फार्मर, द फर्स्ट फार्मर्स ऑफ इंडियन सब कॉन्टिनेंट, दे केप्ट कैटल एंड गोट शिप. मतलब अगर हमें फार्मर्स कहाँ से स्टार्ट हुआ, मतलब कल्टिवेशन कहाँ से स्टार्ट हुआ, फर्स्ट फार्मर कौन था हमारे इंडिया में, सब कॉन्टिनेंट में, तो वो कहाँ पे था पहले, जो ये हम इंडस सरस्वती सिविलाइजेशन लर्न करते हैं, हरप्पन मोहनजोदारो सिविलाइजेशन, तो उसमें हमें फार्मिंग प्रोसेस मिलती है, मीन्स कल्टिवेशन प्रोसेस. तो हम क्या कहते हैं कि जो पुरानी जो ये सिविलाइजेशन है, बस्ती है, उसमें लोगों ने कल्टीवेशन स्टार्ट किया, और वो कल्टीवेशन के बाद उन फार्मर को क्या बोला गया, फर्स्ट फार्मर्स. एंड व्हाट इज़ आर लेसन, द फर्स्ट फार्मर्स ढूंढा गया, ये जो एक्सपर्ट लोग हैं, हिस्टोरियंस हैं, उन्होंने क्या ढूंढा कि कब से कल्टीवेशन स्टार्ट हुआ, और कल्टीवेशन का जो ड्यूरेशन है और वी कैन से पीरियड, वो भी उन्होंने बताया है. वो जो पीरियड है वो अप्रॉक्सीमेटली 10,000 to 8,700 BCE. लास्ट टाइम ऑल्सो आई टोल्ड, नाउ अ डेज वी आर मीन्स 21st century इज रनिंग ऑन ओके, एंड वी आर थिंकिंग अबाउट द 10,000 BCE, टेन मीन्स 10th century और 8th century. सो एज पर द एक्सपर्ट्स ओपिनियन, we have the cultivation or first farmer, they started cultivation nearby in 10,000 or 8,000 BCE. That time, and that process was very slow. That time the man, he learned about that we can keep the cattles. हम cattles भी हमारे साथ रख सकते हैं. cattles का, cattles मतलब goat है, sheep है, जो domestic animals हम कह सकते हैं, उनको मैन ने एक डोमेस्टिकेट करना चालू किया. डोमेस्टिक करना मतलब अपने साथ रखना, गोट है, शिप है, काऊ है, देन ऑक्स है. किसके लिए ये सब एनिमल्स उन्होंने क्यों डोमेस्टिक करना स्टार्ट किया, क्योंकि हमें क्या मिलता है, उनसे हेल्प मिलती है. मीन्स वी गेट देयर हेल्प इन एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस, वी गेट मिल्क फ्रॉम काऊ एंड गोट, फाइन, फ्रॉम बफेलो. सो फॉर आर need, the man started keeping domestic animals with them, and that is the new process which came across or which came to the Indian farmer, not only Indian but other farmers also. Now we will learn about 1.2, that is beginning of cultivation, agricultural production. As we know, the man was a hunter and gatherer in earlier days till the starting of Mesolithic period, means ancient period deals with the Paleolithic period. That time stone age man, nomad man was there, or after that Mesolithic, sorry, first is Paleolithic, second is Mesolithic, and third is Neolithic.
सो पैलोलिथिक में कैसे था हमारी जिंदगी, हम हंटरर थे, हंटर थे, गैदरर थे, मतलब क्या, शिकार करते थे दूसरे प्राणियों की और उनको खाते थे। गैदरर मतलब जो कुछ जंगल में मिलता है, जो मेडिसिनल हर्ब्स है, मेडिसिनल प्लांट्स है, और कुछ जो अलग अलग जिसका हम इस्तेमाल हमारे जीवन में कर सकते हैं, वो सब क्या करते थे, गैदर करते थे, स्टोर करके रखते थे, और उसका इस्तेमाल क्या करते थे, जो हमारी रोजमर्रा की ज़िंदगी है उसके लिए करते थे। यस, वी आर टॉकिंग अबाउट पैलोलिथिक पीरियड। पैलोलिथिक पीरियड मीन्स इट्स अ नोमैड पर्सन, नोमैड पीपल वर लिविंग, वेयर दे वर लिविंग इन केव्स, इन फॉरेस्ट, इन जंगल्स और ऑन द ट्रीज ऑल्सो। दैट टाइम मैन वॉज नॉट नोइंग अबाउट एनी एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस और वी कैन सेटल डाउन इन वन प्लेस, वो कुछ पता नहीं था। पैलोलिथिक पीरियड के एंड में और मेसोलिथिक पीरियड के स्टार्टिंग में मैन वॉज स्टार्टेड लिविंग इन ग्रुप्स एंड मैन वॉज स्टार्टेड नोइंग और ही कम अक्रॉस टू द एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस, बट इट वॉज अ वेरी स्लो प्रोसेस। दैट टाइम मैन वॉज लिविंग एज अ हंटर एंड गैदरर, लाइक वी कैन से दे वर लिविंग लाइक दैट, हंटरर, हंटर एंड गैदरर्स लाइफ। ओके, एंड द ट्रांजिशन फ्रॉम हंटरर, हंटर गैदरर्स लाइफ टू द बिगिनिंग ऑफ कल्टिवेशन वॉज अ वेरी स्लो प्रोसेस ड्रॉन ओवर थाउजेंड्स ऑफ ईयर। इस प्रोसेस को थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स लग गए। क्यों क्यों? क्योंकि उसको पता ही नहीं था कि हम एक जगह पे भी रह सकते हैं। हम एक जगह पे रहकर एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस करके हम हमारा खुद का जो खाना है, मतलब क्या बोल सकते हैं, हम क्रॉप्स है वो हम बना सकते हैं, वो पता नहीं था। इसके इसके लिए थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स, बहुत साल लग गए उस उनको। नाउ बिगिनिंग ऑफ कल्टिवेशन इज ऑल्सो द बिगिनिंग ऑफ द नियोलिथिक एज। अभी एट द एंड ऑफ मेसोलिथिक पीरियड एंड एट द स्टार्टिंग ऑफ नियोलिथिक पीरियड मैन केम टू नो अबाउट द एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस। ओके, एंड स्पैन थ्रू 10,000 टू 8,700 BC। इट मे वैरी टू सम एक्सटेंट फ्रॉम प्लेस टू प्लेस। येस, इन इंडिया मे बी द पीरियड इज़ डिफरेंट, इन अदर कंट्रीज मीन्स इन यूरोप, इन अमेरिका, इन अदर कंट्रीज मीन्स लाइक ब्रिटेन एंड फ्रांस एंड जर्मनी, मे बी द कल्टिवेशन पीरियड वॉज डिफरेंट, बट येस एट द टाइम ऑफ नियोलिथिक पीरियड द मैन केम टू नो अबाउट द एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस। उनको पता चला कि हम क्या कर सकते हैं, खेती कर सकते हैं और खेती से खुद का गुजारा हम कर सकते हैं। उसके बाद हमने देखा है वो डोमेस्टिक एनिमल्स को रखते थे उनके साथ, सो वो भी एक प्रोसेस चालू हो गई लोगों में। द पीरियड मार्क द बिगिनिंग ऑफ डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स। डोमेस्टिकेशन मीन्स वॉट? टू कीप कैटल्स विद द मैन और टू कीप कैटल्स विद देम अलॉन्ग विद द बिगिनिंग ऑफ कल्टिवेशन, मीन्स कल्टिवेशन एंड कीपिंग कैटल्स विद दैम, इट वॉज अ साइमल्टेनियसली वी कैन कॉल सेम प्रोसेस और साइमल्टेनियसली गोइंग ऑन प्रोसेस दैट टाइम। देन एज वी हैव सीन द बार्ली वॉज अ मेन क्रॉप। नेक्स्ट, नाउ नेक्स्ट इज वॉट एवर टूल्स और इम्प्लीमेंट्स, नॉट इम्प्लीमेंट, इंस्ट्रूमेंट्स वर यूज बाय मैन फॉर द एग्रीकल्चरल प्रोसेसेस। फाइन, so that tools I have been mentioned here, and in the Neolithic age that tools were known as microliths. Now let's see what does it mean by microlith tools and microlith tools क्यों बोला जाता है इसको। ये सब जो टूल्स है ना, ये सारे किसके काम आते थे? ये सारे जो टूल्स है वो हंटिंग के लिए एंड एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस के लिए काम आते थे। अभी देखो, हमें प्लोइंग है, देन जो हम जमीन जमीन अगर हम ये करते हैं, प्लोइंग करते थे, हार्वेस्ट करते थे, उसके सबके लिए क्या लगता है, हमें टूल्स लगता है। विदाउट टूल्स वी कैन नॉट प्लो, वी कैन नॉट हार्वेस्ट द क्रॉप्स। फाइन, सो दैट टाइम ऑल्सो एक्चुअली इन पैलोलिथिक पीरियड मैन यूज टू यूज द टूल्स, फाइन, फॉर हंटिंग द एनिमल्स, फाइन, बट दैट टाइम टूल्स वर नॉट लाइक, टूल्स वर नॉट शार्प। सी हियर यू कैन सी द शार्पनेस ऑफ द टूल्स। ये प्रोसेस कब चालू हो गई? ये नियोलिथिक पीरियड में चालू हो गई। ये देखो, ये शार्पन करना स्टार्ट किया कब? नियोलिथिक एज में। पैलोलिथिक एज में क्या था?
जो टूल्स थे वो ऐसे ही कैसे भी शेप के थे, मतलब नहीं क्या हम बोलते हैं उसको शार्पनेस नहीं था उसको। आगे जो हम यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे जैसे एक शार्प एज है, तो ये एजेस का क्या थे, वो एजेस नहीं थे। सिर्फ वो क्या करते थे, पत्थर उठाते थे, स्टोन एज मैन क्या करते थे, पत्थर उठाते और उसको मार देते थे। उसके बाद उनको क्या पता चला, थोड़े दिन के बाद, थोड़ा मतलब आफ्टर थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स, उनको क्या पता चला, अगर हम वो टूल्स का वजन कम कर दे तो वो ज़्यादा लंबा जा सकता है, और उसके वजह से जो हमारे हम जो जिस एनिमल को हंट करने वाले हैं उसको हार्म पहुंचा सकता है, हानि पहुंचा सकता है। तो उन्होंने क्या स्टार्ट किया, छोटे दगड़ बनाना, मतलब छोटे दगड़ लेना स्टार्ट किया, और उसके एजेस पे उन्होंने काम करना चालू किया, उसको एजेस बनाना स्टार्ट किया। पहले कैसे था, उसका जो ब्लेड था वो ऐसा फ्लैट था। अब उनको क्या पता चला, ग्रेजुअली व्हाट मैन केम टू नो, इफ वी शार्पन दैट एजेस, वी इफ वी मेक द एजेस एंड इफ वी व्हाट वी कॉल इट, इफ वी अटैच ब्लेड्स, एक्चुअली ब्लेड्स किसके थे, वो स्टोन्स के ही थे। अगर ब्लेड जैसा अगर हम शेप बनाए, स्ट्रक्चर बनाए, तो क्या होगा, एनिमल्स जल्दी से मर सकते हैं और हमें हंटिंग में ज़्यादा कठिनाई नहीं आएगी। हटपट चालू करना ए गूगल नहीं क्लास में है टाका सब बंद ऐसे के लिए, कर चालू नहीं नेटच बंद है, थांब जरा माझं होऊ दे, कर थोडंच राहिले आता, चालू थोडंच राहिले आता, काय हेलो चालू काय नाही आहे का नेट, संपले का वापर कनेक्ट, वापर व्हाट्सअप मधून पण बघितलं नाही गेलो ते ते नाहीच होते तिथं, मगाशी पण आपण गुगल क्लासरूमला करत होतो नाही ना होतो होत, नेट स्लो आहे माझा दोष आहे का, कुठून चालू करू हॉटस्पॉट, डाटा चालू करायचं, डन जाओ, हाँ तय उन्हों को मदद। ये देखिए ये टूल्स को हम क्या कहते हैं, माइक्रोलिथ टूल्स कहते हैं, जिसको शार्प किया गया है, जो ब्लंट नहीं है शार्पन है। ये टूल्स अभी किसके लिए काम आने लगे, एग्रीकल्चरल प्रोसेस के लिए, एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस के लिए और हंटिंग के काम में। फाइन, अभी नेक्स्ट हम देखेंगे ये मैमथ का, मैमथ के बारे में। एक्चुअली इन द पैलोलिथिक एज इट इज सेड दैट द ग्लेशियर, इट दैट एज इज ऑल्सो नोन एज ग्लेशियर पीरियड। ओके, ग्लेशियर पीरियड मीन्स जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बर्फ ही था, स्नो था, तो उसको ग्लेशियर पीरियड कहा जाता है। एंड ग्रेजुअली दैट स्नो, दैट ग्लेशियर स्टार्ट्स मेल्टिंग, वो जैसे हमारे अर्थ का जैसे ये बढ़ने लगा, तापमान बढ़ने लगा, तो क्या होने लगा, जो ग्लेशियर्स है वो मेल्ट होने लगे, और वो ग्लेशियर्स का पानी कहाँ पे आने लगा, वो रिवर्स के थ्रू अगेन इट स्टार्टेड गोइंग टू द ओशंस एंड सीज। अभी क्या होने लगा, ग्लेशियर्स मेल्ट होने के बाद वो पानी रिवर्स में आने लगा, नदियों में आने लगा, और नदियाँ फ्लडेड होने लगी। नदी में पानी के वजह से लोगों को पानी अच्छा मिलने लगा वहाँ पे, बिकॉज ऑफ अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर द मैन ही कैन डू और ही कुड डू द एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस ऑल्सो। सो वी कैन से दैट दिस ग्लेशियर्स मेल्टिंग एज हैज हैड फ्लरिश्ड द लाइफ ऑफ मैन, लाइफ ऑफ मैनकाइंड। ओके, सो वॉट दे हैव मेंशन हियर, द लास्ट ग्लेशियर पीरियड इन द हिस्ट्री ऑफ आवर प्लैनेट केम टू एन एंड एट अबाउट 12,000 to 11,000 years एगो। ये एंड हुआ 12,000 और 11 years के एगो, 11,000 years के बीच में। इट वॉज अ बिगिनिंग ऑफ न्यू इपॉक विच इज़ नोन एज होलोसिन।
अब ये जो एंड हुआ, ग्लेशियर का पीरियड एंड हुआ, उसको एक नाम दिया गया उसके बाद में, उसको होलोसिन पीरियड कहते हैं। होलोसिन पीरियड, लेट मी टेल यू द स्पेलिंग, जस्ट अ मिनट। होलोसिन, होलोसीन पीरियड मीन्स वॉट, एट द एंड ऑफ ग्लेशियर पीरियड द न्यू एरा हैज स्टार्ट। एंड उस एरा में क्या हुआ, उस होलोसीन, बिगिनिंग ऑफ द होलोसीन एंड एंड ऑफ द ग्लेशियर, फाइन। विद द बिगिनिंग ऑफ द होलोसीन, ग्लेशियर्स बिगैन टू मेल्ट एंड वाटर वॉल्यूम इन द वाटर बॉडीज लाइक रिवर्स एंड ओशन इंक्रीज। एज आई टोल्ड यू दैट द वाटर गेट मर्ज इन टू द रिवर्स एंड ओशन एंड सीज। The availability of animals and vegetations for food increased, flourish हुआ, हमारा जो life है वो flourish हुआ। क्यों? क्योंकि हमें पानी मिलने लगा, उसकी वजह से vegetation अच्छा हुआ है। vegetation means agricultural practices होने लगे और लोगों में एक हम बोलते हैं ना सुबत्ता आने लगी। This period had also witnessed extinction of species of gangetic animals like mammoths. सी द पिक्चर्स आई हैव शोन, दीज आर द मैमथ्स, ये एक्सटिंक्ट होने लगे। एक्सटिंक्ट मतलब क्या, ये नष्ट होने लगे। जो मैमथ थे पुराने काल में, हम डायनासोर भी कहते हैं, डायनासोर इज ऑल्सो कंसिडर्ड इन अ मैमथ। तो ये जैसे बड़े बड़े मैमथ थे वो क्या हुआ, एक्सटिंक्ट हुआ। एक्सटिंक्ट मीन्स डिसअपियर हुए, कहाँ से, हमारे कॉन्टिनेंट से। नॉट ओनली कॉन्टिनेंट बट हमारे जस्ट अ मिनट, ये जो मामत है वो क्या होने लगे, हमारे दुनिया से में से ही, मतलब अर्थ पे से ही क्या हुए, वैनिश होने लगे, डिसअपियर होने लगे। तो ये इनका लास्ट एज था जिसको हम होलोसिन एज बोलते हैं। और होलोसिन एज में ये सब स्पीसीज है वो क्या होने लगे, वो नष्ट होने लगे और नए स्पीसीज हमारे अर्थ पे आने लगे। अभी नए स्पीसीज कौन से हैं, लाइक द स्पीसीज ऑफ फिश, देन स्मॉल एनिमल्स लाइक गोट, शीप, डियर, दीज न्यू एनिमल्स हैज स्टार्टेड। वी कैन से ये एक हमारे अर्थ पे नए स्पीसीज की उत्पत्ति होने लगी। जैसे मैंने अभी कहा ना, गोट है, शिप है, डियर है, इनकी उत्पत्ति होने लगी। देन एम्पली अवेलेबल फॉर फूड एंड दिस एनिमल्स मीन्स दिस डोमेस्टिक, ना आफ्टर दैट मैन स्टार्टेड डोमेस्टिकेटिंग एनिमल्स, बट बिफोर दैट दे हैव और इमर्ज इन आर अर्थ एंड अदर एनिमल्स दे हैव गॉट एम्पल ऑफ फूड। Then the heavy tools of Paleolithic times were of no use either for fishing or hunting small animals. अभी जो Paleolithic age में use किया जाता था वो मैंने जैसे बोला ना, blunt थे, blunt मतलब उसको sharp नहीं था, sharpened नहीं थे वो tools, वो अभी कुछ काम के नहीं रहे, लोग वो नहीं use करते थे। उसके बाद the technique of removing long stone blades had been developed in the upper Paleolithic age. जैसे मैंने बोला है, क्या डेवलप हुआ, एक नई टेक्नोलॉजी डेवलप हुई जिसमें लोग क्या करने लगे, ये ब्लंट जो स्टोन्स थे उसको अभी शार्पन करने लगे। वो रिमूव मीन्स रिमूविंग लॉन्ग स्टोन ब्लेड्स हैड बीन डेवलप्ड इन द अपर पैलोलिथिक। हैव यू गॉट व्हाट आई वांट टू टेल यू, इन द मेसोलिथिक एज द सेम टेक्निक वॉज यूज एंड ब्लेड्स एज स्मॉल एज फिंगर नेल्स। अभी आप यहाँ पे देख सकते, ये जो ब्लेड्स है ना, ये फिंगर नेल्स के तरह, मतलब हमारे जो हाथ की उंगलियां है जैसे नेल्स है, तो वैसे शार्पन वो क्या करने लगे, ब्लेड्स बनाने लगे और इसका इस्तेमाल वो हंटिंग पर्पजेस में करने लगे। अब ये जो है, दीज ब्लेड्स नोन एज माइक्रोलिथ, सी आई एम टॉकिंग अबाउट पेज नंबर 4, दीज ब्लेड्स नोन एज माइक्रोलिथ्स वर आइदर, माइक्रोलिथ मीन्स वॉट, अ वेरी स्मॉल टिप, वेरी स्मॉल एज, इसको हम क्या बोलते हैं, माइक्रो, माइक्रो माइक्रो मीन्स वेरी स्मॉल, माइक्रोलिथ टूल मीन्स शार्पन ब्लेड, अ वेरी स्मॉल एंड दैट द टूल इज ऑल्सो वेरी स्मॉल।
First of all, man started removing the small blades, and after that he came to know about that we can attach the hafts. मतलब हम ये जो टूल्स बनाते हैं, जो माइक्रोलिथ, जो छोटे टूल्स बनाते हैं, उसके उसको हम पीछे से क्या लगा सकते हैं, एक ऐसे वुडन का एक हैंडल बिठा सकते हैं. तो उस वुडन के हैंडल के वजह से क्या होगा, जो हमें पकड़ना है, जहाँ से हम वो टूल पकड़ेंगे, वो हमारे हाथ को नहीं चुभेगा, वो हमारे हाथ को नहीं लगेगा. तो आफ्टर दैट मीन्स आफ्टर मैनी ईयर्स मैन केम टू नो दैट वी कैन ऐड हाफ्स, वी कैन ऐड द वुडन टूल्स और वुडन टाइप ऑफ मटेरियल एट द एंड ऑफ दैट टूल. सो बिकॉज ऑफ दैट वन कैन नॉट हार्म विद दैट टूल. ये अभी नया टेक्निक उन्होंने नया टेक्निक स्टार्ट हुआ, और उस टेक्निक से उन्होंने क्या किया, नए जो ये थे टूल्स से वो बनाना स्टार्ट किया. तो क्या हो गया, हुआ, टिप्स ऑफ वुडन बोन शाफ्ट्स और इन द ग्रोव्स मेड ऑफ दोज शाफ्ट, शाफ्ट मीन्स अ वुडन हैंडल वी कैन सी. सो अभी इस प्रकार के उन्होंने क्या किए, टूल्स बनाना स्टार्ट किया. नाउ मैन लर्न हाउ टू मेक शार्प टूल्स एंड हाउ टू अटैच हाफ्ट्स और शाफ्ट्स टू दैट शार्पन टूल्स. ओके, आफ्टर दैट मैन स्टार्टेड मॉडिफाइंग एंड कंपोजिट टूल्स लाइक फिशिंग हार्पून्स, स्पीयर्स, एरो कुड बी मेड. मीन्स फिश के जो ये होते ना, हम बोलते हैं उसके जो कांटे रहते हैं, उस कांटों से भी उन्होंने क्या किया, छोटे छोटे टूल्स बनाना स्टार्ट किया. उसको हम बोल सकते कि फिशिंग हार्पून्स, फाइन. देन स्पीयर्स एंड एरो, वी नो दैट भाला है, एरो मतलब धनुष बाण है, वो उन्होंने बनाना चालू किया. एम्पल सीरियल्स एंड फूड्स फ्रूट्स ग्रोन नेचुरली वेर अवेलेबल. मतलब उस टाइम में भी जैसे मैंने बोला कल्टीवेशन उनको पता था, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस पता था, तो उसमें जो सॉइल थी वो फर्टाइल थी, और एम्पल ऑफ फ्रूट्स वर देयर, एम्पल ऑफ फूड ग्रेन्स वर देयर एंड अवेलेबिलिटी वॉज देयर. टूल्स लाइक सिकल एंड स्किथ, सिकल मीन्स मराठी में उसको वीड़ा बोलते हैं, जो हम कट करते हैं ना, जैसे हार्वेस्टिंग रहता है तो उस टाइम हम कट करते हैं, उसके लिए सिकल यूज होता है. स्किथ, स्किथ मीन्स कोयता, जो कोयता असतो ना ज्याला आपण झाड कापतो तो कोयता, ॲक्स म्हणतो त्याला, ते माणसाने बनवायला सुरुवात केली. मेड बाय हाफ्टिंग मायक्रोलिथ फॉर हार्वेस्टिंग सिरिल्स अँड फ्रूट्स. हार्वेस्टिंग मतलब टू कट, कट करने के लिए ये जो सिकल और सेध है वो बनाना स्टार्ट किया. हाफ्टिंग मीन्स जिसको हम ये लगाते हैं वुडन हैंडल. सी ऑन द पेज नंबर 4 यू विल गेट ऑल दैट टूल्स पिक्चर्स ऑल्सो. ओके, नेक्स्ट इज द टेक्नोलॉजी इवॉल्व. सी दिस इज ऑल्सो टेक्नोलॉजी इन दोज डेज, मीन्स दैट टाइम द इवोल्यूशन ऑफ मैन, इट वॉज अ बिग प्रोसेस. आफ्टर इवोल्यूशन ऑफ मैन मीन्स यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट द डार्विन वॉट वी कॉल्ड इट, हिंदी में उसको डार्विन का सिद्धांत बोलते हैं, डार्विन्स लॉ. तो उसने क्या बोला है, पहले मैन क्या था, मंकी था, और मंकी से इवॉल्व होकर वो इरेक्ट चलने लगा और उसका मैन हो गया. जैसे डार्विन का सिद्धांत है, वैसे ही टेक्नोलॉजी भी इवॉल्व होने लगी. टेक्नोलॉजी मतलब पहले वो जैसे जैसे पड़े हुए जो स्टोन्स थे वही इस्तेमाल करते थे हंटिंग के लिए, उसके बाद उन्होंने थोड़ा जो लाइट वेट का स्टोन है वो इस्तेमाल करना चालू किया, उसके बाद उन्होंने उसको ब्लेड मतलब उसको शार्प करना चालू किया, हम बोलते ना धार करायची एखाद्या टूल्सला, ते चालू केलं. त्याच्यानंतर मग ही आर स्टार्टेड मेकिंग द नाईफ मेड बाय हाफ्टिंग मायक्रोलिथ, ही स्टार्टेड मायक्रोलिथ टूल्स. सो दिस इज द टेक्नॉलॉजी, द चेंजेस इन लाईफस्टाईल, द चेंजेस इन व्हेरियस थिंग्स, इट इज नोन ॲज टेक्नॉलॉजी. द टेक्निकल टेक्निक्स ऑफ हंटिंग एंड ऑप्टेनिंग फूड इम्प्रूव्ड. जैसे टेक्नोलॉजी इवॉल्व हुई, जैसे चेंजेस हुआ टेक्नोलॉजी में, वैसे ही एग्रीकल्चर में भी नए नए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल मैन ने स्टार्ट किया, मतलब हम लोगों ने स्टार्ट किया. अभी क्या हुआ, फूड इम्प्रूव्ड हुआ, हंटिंग प्रैक्टिसेस इम्प्रूव हो गई, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस इम्प्रूव हो गए, बाद में फूड बिकम अवेलेबल इन प्लेंटी.
This resulted in making the Mesolithic people stay at one place for longer time for the year. मतलब अभी एक जगह पे लोग क्यों रहने लगे, क्योंकि उनकी जो खाने पीने की समस्या थी वो ख़त्म हो गई, क्योंकि उनको plenty of food मिल रहा था, food grains मिल रहे थे, fruits मिल रहे थे, तो वो एक जगह पर ही क्या करने लगे रहने लगे. लेकिन उसके पहले क्या था, वो the man was wandering in the forest in search of food, in search of fruits and other things, in search of water also. But now he could establish himself, he could we can say settled himself nearby the river valley areas and started agricultural practices. Next is, this resulted in making the Mesolithic people stay at one place for a longer time of the year. Harvesting of naturally grown cereals led them into systematic cultivation. मतलब उनको ये पता नहीं था कि कल्टीवेशन करना चाहिए, लेकिन उनको ये पता चला, पता था कि हमें हार्वेस्टिंग करना चाहिए. जो कुछ क्या बोलते हम, ज़मीन में उगता है उसको अगर हम हार्वेस्ट करके सेफ जगह पे रखते हैं तो हम साल भर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं. ये टेक्नोलॉजी उनको पता थी. बाद में उनको कल्टीवेशन की जो नई टेक्नोलॉजी है वो पता चली. द टेक्निक ऑफ एग्रीकल्चरल एंड पैस्टोरल ऑपरेशंस. पैस्टोरल मीन्स व्हाट? एनिमल हस्बेंड्री. एनिमल हस्बेंड्री मीन्स व्हाट? टू कीप कैटल्स फॉर वेरियस पर्पजेस, फॉर वेरियस इंटेंशंस. कंटिन्यू टू इवॉल्व. उसमें भी इवॉल्व मतलब उत्क्रांति होने लगी, उसमें भी नए नए टेक्नोलॉजी आने लगे और मैन क्या हुआ, और ज़्यादा सेटल होने लगा. द नेचर ऑफ दिस ऑपरेशन इज सच दैट द फार्मर इज कंपेल्ड टू सेटल डाउन परमानेंटली नियर द कल्टिवेटेड लैंड. अभी सब ने क्या किया, जो कल्टिवेटेड लैंड था उसी के साथ रहते थे. मतलब अभी उन वो जहाँ पे कल्टिवेट करने लगे उसी के आजू बाजू में क्या करने लगे, मैन आदमी जो हम फैमिलीज बोलते हैं वो रहना चालू हो गया. और इसके बाद ही जो छोटे छोटे विलेज हम देखते हैं ना, तो उसका फॉर्मेशन हुआ. विलेज फॉर्मेशन कहाँ से स्टार्ट हुआ, जब मैन को ये पता चला कि हम कल्टीवेटेड जो लैंड है उसके आसपास रहते हैं तो हमें वो सब सारा जो उगाया हुआ जो ये है फ्रूट ग्रेन्स है, उगाया हुआ जो अन्न धान्य है वो हमें मिलेगा. सो दैट टाइम ऑल्सो मैन वॉज वंडरिंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस फॉर कल्टिवेशन. बट आफ्टर दैट ही केम टू नो दैट एट वन प्लेस ऑल्सो वी कैन गेट टू और थ्री क्रॉप्स इन अ ईयर, और इन अ ईयर एटलीस्ट वी कैन टेक टू क्रॉप्स. फाइन. सो इट इज़ अ न्यू टेक्नोलॉजी फॉर देम. सो दे स्टार्टेड परमानेंटली स्टेइंग इन वन प्लेस. ही डजंट नीड टू गो आउट इन सर्च ऑफ फूड. दिस इज़ हाउ द विलेजेस वर सेटल्ड ऑन अ परमानेंट बेसिस. और ये जो है वो विलेजेस सेटिंग का एक हिस्सा बन गया. दिस प्रिपेयर्ड द ग्राउंड फॉर द राइज ऑफ नियोलिथिक एज. अभी नियोलिथिक एज में आप लिख के रखो, नियोलिथिक एज में विलेजेस का फॉर्मेशन हुआ. दिस ट्रांजिशन वॉज ड्रॉन ओवर अ प्रोलॉन्ग्ड पीरियड. प्रोलॉन्ग मीन्स वंस द मैन हैज सेटल डाउन इन विलेजेस, इट वॉज अ प्रोलॉन्ग्ड पीरियड. मतलब ये बहुत साल, थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स द मैन वॉज लिविंग इन विलेजेस. वाई? बिकॉज ही कुड मीट ऑल हिज नीड्स विद इन दैट विलेज. यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट द बार्टर सिस्टम. बार्टर सिस्टम मतलब बलूतेदार पद्धत हम इसको बोलते. तो उसमें क्या करते थे, अगर मैं फार्मर हूँ हाँ, और मेरे साथ ही अगर कोई जो हम बोलते ना कारपेंटर रहता है, तो मैं क्या करूँगी, मेरे खेत में जो उगाया हुआ जो धान्य है, जो फूड ग्रेन्स है, वो मैं कारपेंटर को दूंगी, और मुझे खेती करने के लिए जो कुछ टूल्स चाहिए, इंस्ट्रूमेंट चाहिए, तो वो मैं किससे लूँगी, वो कारपेंटर्स के पास से लूँगी. और जैसे मैन ने जो टूल्स बनाना स्टार्ट किया, तो आयरन का ये कॉपर और आयरन वॉज मीन्स आयरन सॉरी कॉपर वॉज द फर्स्ट डिस्कवर्ड मेटल इन ऑन द अर्थ, एंड आफ्टर दैट आयरन वॉज डिस्कवर्ड. सो द ब्लैक स्मिथ्स दे वर मेकिंग द टूल्स विद द आयरन. मतलब ये जो ब्लैक स्मिथ थे वो क्या करते थे, आयरन के और कॉपर के जो टूल्स बनाते थे. और वो टूल्स किसके लिए फ़ायदेमंद था, वो जो खेती करने के लिए जो
फार्मर्स थे वो क्या करते थे, उनके पास से वो लेते थे। तो ऐसे बार्टर सिस्टम कि एक ने दूसरे को देना है, दूसरे ने पहले को देना है, ऐसे एक दूसरे को जो कुछ उनके पास है वो एक दूसरे को देना है और खुद सबकी जो नीड्स है वो कंप्लीट करना है। तो इसके वजह से क्या हुआ, ये विलेज सिस्टम बहुत सालों तक एग्जिस्ट रही। अभी हम अर्बन एरियाज़ के नाउ द विलेज सिस्टम और विलेजेस इज ट्रांसफरिंग और ट्रांजिस्टिंग इनटू द अर्बन एरियाज़ और सिटी एरियाज़, बट विलेज सिस्टम वाज फॉर द प्रोलॉन्ग्ड पीरियड, बहुत सालों के लिए था। नेवरदलेस कंसिडरिंग रेडिकल चेंजेस इन द वे ऑफ लाइफ ड्यूरिंग द नियोलिथिक एज, द ऑस्ट्रेलियन आर्कियोलॉजिस्ट जॉर्डन चिल्डे कॉइन्ड द टर्म नियोलिथिक रिवॉल्यूशन। रिवॉल्यूशन मतलब क्या, क्रांति। नियोलिथिक रिवॉल्यूशन मतलब क्या, ये नियोलिथिक पीरियड में क्रांति हुई, नए नए टेक्नोलॉजी आए, ये भी टेक्नोलॉजी का ही पार्ट है। नियोलिथिक टूल्स है टू सेटल डाउन इन वन प्लेस, टू फॉर्म द विलेजेस एंड दैट विलेजेस फॉर अ प्रोलॉन्ग पीरियड। इट इज़ ऑल्सो कंसर्नर इन अ टेक्नोलॉजिकल आस्पेक्ट और इट इज़ ऑल्सो कंसर्नर इन अ नियोलिथिक रिवॉल्यूशन। रिवॉल्यूशन हुआ, नया नया कुछ आने लगा और लोग एक दूसरे के साथ सोसाइटी में रहने लगे। सो स्टूडेंट्स विल स्टॉप हियर, इन द नेक्स्ट लेक्चर विल स्टार्ट विद द 1.3 दैट फर्स्ट फार्मर्स ऑफ इंडिया, पेज नंबर 5-6 वी विल कवर। Okay, so next time I hope that I would cover the whole chapter in the fourth part. Let's see, it is up to the explanation, it is up to the examples which I will give you. So chalo, thank you, stay safe, be safe. If you have any doubt, any query, send me in the comment box. Chalo phir, bye bye, take care.